ये टाइमिंग बेल्ट कवर है स्कोडा येटी का। इसकी ये हालत देख के आप समझ गए होंगे कि टाइमिंग में कुछ न कुछ गड़बड़ है। ऑल्टरनेटर बेल्ट भी जगह जगह से कटी पड़ी है, जबकि टाइमिंग बेल्ट की कंडीशन कोई खराब नहीं है। कटी हुई बेल्ट बुरे तरीके से वाटर पंप में फंस चुकी है। इसकी मूवमेंट तो जैसे जाम हो रखी है। ये VW का ओरिजिनल वाटर पंप है। मैं उम्मीद करूंगा कि ये रिपेयर हो जाए और ये ठीक से काम करे। अभी काफ़ी आवाज़ कर रहा है। इसकी अच्छे तरीके से क्लीनिंग करनी पड़ेगी, उसके बाद देखते हैं। अब तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इसमें WD का स्प्रे करेंगे और अब ये सुपर स्मूथ रोटेशन कर रहा है। लॉन्ग लाइफ के लिए मैं कॉन्टिनेंटल की नई बेल्ट डालूंगा। काफ़ी महंगी है ये। पहले इसको क्लीन करके वाटर बॉडी फिट करता हूँ।